ये ग्रामीण सिर्फ पत्थर नहीं जमा कर रहे हैं। कोसो समुदाय के लोग सदियों से पहाड़ी ढलानों पर खेती करने के लिए ये सीढ़ियां बनाते आ रहे हैं। हर पत्थर को एक दूसरे पर सही से फिट होना चाहिए। पत्थर की ये दीवारें मिट्टी के कटाव को रोकती हैं और बारिश में बाढ़ की गति को धीमा करती हैं। मिट्टी पानी को सोख लेती है और अतिरिक्त पानी सीढ़ीदार खेतों के निचले हिस्से में जमा हो जाता है। सूखे के दौरान इसका इस्तेमाल सिंचाई के लिए किया जाता है। इस तकनीक की मदद से ये समुदाय जलवायु परिवर्तन के प्रभावों के बावजूद अच्छे से फल फूल पा रहा है।